तो दोस्तों सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार। वीडियो तो बाद में भी देख लोगे। और वो बेल आइकन को दबाना मत भूल जाना हमारी नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रदीप और फ्रेंड्स मैं आ गया हूं फिर से एक नई वीडियो लेके। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूं कि आप डॉल्बी एटमॉस जैसा साउंड कैसे सुन सकते हैं अपने एम एक्स प्लेयर में। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आप अपने एम एक्स प्लेयर में कोई भी मूवीज़ या वीडियोज़ देख रहे हैं तो आप उसमें डॉल्बी एटमॉस का एक्सपीरियंस कैसे ले सकते हैं। और फ्रेंड्स इसी के साथ अगर आप यूट्यूब पे भी कोई ऑनलाइन वीडियोस देखते हैं तो आप उसमें भी डॉल्बी एटमॉस का साउंड सुन सकते हैं और थिएटर जैसा एक्सपीरियंस ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस टाइप की वीडियो आपको यूट्यूब पे कहीं पे भी देखने को नहीं मिलेगी, तो इसलिए आप मेरी ये वीडियो पूरी देखते रहिए बिना स्किप किए। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो फ्रेंड डॉल्बी एटमॉस जैसा साउंड लाने के लिए एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगी। तो चलिए फ्रेंड्स उसके लिए प्ले स्टोर में चलते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे प्ले स्टोर ओपन कर लिया है। तो फ्रेंड अब आपको यहाँ पे बेस बूस्टर नाम की एक एप्लीकेशन सर्च करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे तीसरे नंबर पे आ चुकी है। तो आपको इसे इंस्टॉल कर लेना है। तो फ्रेंड्स मैंने ये पहले ही इंस्टॉल कर रखी है, इसलिए मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये एप्लीकेशन ओपन हो चुकी है और अभी एप्लीकेशन ऑन है। आप ऊपर नोटिफिकेशन में भी देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स अभी मैं इस एप्लीकेशन को ऑफ़ कर देता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे एप्लीकेशन ऑफ़ कर दिए। अब मैं आपको एम एक्स प्लेयर में एक वीडियो प्ले करके दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पे एवेंजर्स का ट्रेलर प्ले करके दिखा देता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ट्रेलर प्ले हो चुका है। और फ्रेंड्स आप यहाँ पे वॉइस देख सकते हैं कैसी आ रही है। अब मैं आपको ऊपर नोटिफिकेशन में से वो एप्लीकेशन ऑन करके दिखा देता हूँ कि इसका साउंड कैसा चेंज हो जाता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, साउंड बिल्कुल ही चेंज हो चुका है। और फ्रेंड अगर आप इसमें हेडफोन यूज़ करते हैं तो आपको बिल्कुल थिएटर जैसा एक्सपीरियंस मिल जाएगा। तो मैं इस एप्लीकेशन को फिर से ऑफ करके दिखा देता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, साउंड फिर से चेंज हो चुका है। मैं आपको यूट्यूब पे भी एक वीडियो प्ले करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मैं सर्च कर लेता हूँ। और अब आप इसकी आवाज़ देख सकते हैं कैसी आ रही है। तो फ्रेंड्स मैं आपको एक बात और बता देता हूँ, अगर आपके पास रेडमी के फ़ोन से तो आपको इसमें एक बात ध्यान रखनी है। अगर आप इस ऐप को बैकग्राउंड में यूज़ करना चाहते हैं, जैसे मैंने आपको ऊपर नोटिफिकेशन में दिखाया था, तो आपको एक बात का ध्यान रखना होगा। तो फिर आपको इस ऐप को बैकग्राउंड में यूज़ करने के लिए इसे लॉक करना होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको लॉक करके दिखा देता हूँ। ये आपको साइड के बटन पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे एक लॉक का बटन आपको दिख रहा है। तो मैं इस ऐप को आपको अनलॉक करके दिखा देता हूँ। और फिर आपको इसे अनलॉक नहीं करना है, इसे आपको फिर से लॉक कर देना है। अगर आप इसे लॉक नहीं करेंगे तो आप बैकग्राउंड में जब इसे ओपन करेंगे तो ये अपने आप ही क्लोज हो जाएगी। तो फ्रेंड इसलिए आपको एक बात का ध्यान रखना है, तभी आप इसका अच्छा एक्सपीरियंस ले पाएंगे। तो थैंक यू फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना अपने दोस्तों के साथ। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब भी कर देना, क्योंकि मैं ऐसी वीडियोस लाते रहता हूँ।